नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप। आज हम कुछ पक्षियों के नाम हिंदी में सीखेंगे। పక్షియోన్ के नाम हिंदी में सीखेंगे। ఈ రోజు మనం కొన్ని పక్షుల పేర్లని హిందీలో నేర్చుకుందాం। ముర్గా ముర్గా కాక్ ముర్గా కాక్। సారస్ సారస్ క్రేన్ సారస్ క్రేన్। कौवा कौवा क्रो कौवा क्रो। कबूतर कबूतर पिजियन कबूतर पिजियन। बतख बतख डक बतख डक। मुर्गी मुर्गी hen मुर्गी hen। चील चील ईगल चील ईगल। तोता तोता पैरट तोता पैरट। गौरैया गौरैया स्पैरो गौरैया स्पैरो। उल्लू उल्लू आउल उल्लू आउल। मोर मोर पिकॉक मोर पिकॉक। मोर हमारी राष्ट्रीय पक्षी है। मोर मोर राष्ट्रीय पक्षी नेशनल बर्ड मोर पिकॉक। हंस हंस स्वैन हंस स्वैन। कोयल कोयल एशियन कोयल कोयल एशियन कोयल। कटफोड़वा कटफोड़वा। woodpecker woodpecker is called कटफोड़वा कटफोड़वा। शुतुरमुर्ग शुतुरमुर्ग ostrich ostrich is called शुतुरमुर्ग शुतुरमुर्ग। चमगादड़ चमगादड़ bat चमगादड़ bat bat is called चमगादड़।